नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं एक पुराने पीसी को किस तरह से एक गेमिंग पीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है। ये i7 प्रोसेसर है। ये बहुत ही पुराना कंप्यूटर था, नॉन RGB वाला था और अब इसको हमने केस नया मंगाया है, इसका पीसी केस। अब उसके अंदर इसको असेंबल करेंगे और आपको दिखाएंगे किस प्रकार से एक पुराने पीसी को एक नया पीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है और बनाया जा सकता है। वीडियो में बने रहें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मैंने चिप्ट्रॉनिक्स का Z810 मॉडल मंगाया था कैबिनेट का। ये काफ़ी चीप कैबिनेट है लेकिन परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, लुक वाइज बहुत अच्छा है। ये इसको आप देख सकते हैं स्पेसिफिकेशंस। 2 RGB फैंस हैं, माइक्रो ATX एंड मिनी ITX बोर्ड लग जाता है इसके अंदर। 2 SSD लग जाती हैं, एक फुल HD HDD लग जाती है हार्ड डिस्क इसके अंदर। बाकी ग्राफिक कार्ड एक 2 फैंस वाला आप लगा सकते हैं इसके अंदर, मैं आपको दिखाऊंगा। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये। अगर आपको लेना होगा तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आइए इसको खोल कर देखते हैं किस तरह का प्रोडक्ट है ये। अमेज़ॉन से एक शिकायत है कि जो पैकिंग देते हैं सिर्फ केस का जो बाय डिफ़ॉल्ट बॉक्स है वही देते हैं, इसके ऊपर कोई और कवर नहीं था। इसको इन्होंने सीधा इसको डायरेक्ट पैक करके शिप कर दिया। बाकी अंदर से एकदम सेफ निकला था ये। मैं आपको दिखाता हूँ, थर्मोकोल की अच्छी पैकिंग की हुई है और ये पन्नी उतारने के बाद आप देख पाएंगे कि केस कुछ इस तरह से दिखाई देता है। काफ़ी छोटा केस है, अच्छा लगता है। कॉम्पैक्ट होने की वजह से आपका स्पेस भी नहीं ज़्यादा लेगा। यहाँ आप देख पा रहे हैं कि 2 ये फ़ैन हैं, RGB वाले हैं। यहाँ ब्रांडिंग दी हुई है नीचे चिप्ट्रॉनिक्स की। साइड में ग्लास है, टेम्पर्ड ग्लास, और वार्निंग भी लिखी हुई है कि इसको हैंडल विथ केयर। प्राइस पॉइंट के हिसाब से केस मेरे को ठीक लगा, थोड़ा सा हल्का है। जैसे एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी होनी चाहिए वो नहीं है। ऊपर पावर बटन है, ये RGB कंट्रोल करने के लिए दिया हुआ है। ये 2 USB हैं, एक हेडफोन, एक ऑडियो की माइक जैक है, तो काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। टेम्पर्ड ग्लास के अंदर इसके क्या है, क्या क्या दिया हुआ है, कनेक्टर्स वगैरह कौन कौन से अवेलेबल है हमारे पास। तो 4 स्क्रूज़ हैं। स्क्रूज़ की क्वालिटी और बेटर हो सकती थी, प्लास्टिक में है, मेटल के होते तो और अच्छा रहता। ग्लास काफ़ी अच्छा है, टेम्पर्ड ग्लास लिखा हुआ है। इसको साइड में रख के मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर और क्या क्या है। यहाँ ये देख पा रहे हैं कि कुछ वायर्स हैं। ये फैंस को पावर देने के लिए मोलेक्स कनेक्टर दिया हुआ है, 3 पिन वाला है। इससे पावर मिलती है दोनों फैंस को। ये USB का है, एक है हमारा फ्रंट ऑडियो का। ये दोनों मदरबोर्ड में जुड़ जाएंगे। उसके बाद जो हमारे बचते हैं LED पावर के लिए, और जो हमारा स्विचेस हैं उसके कनेक्टर्स हैं, ये भी मदरबोर्ड में जुड़ते हैं। तो इस प्रकार से सभी अवेलेबल चीज़ें जो हैं, वायर्स हैं जो सब अवेलेबल हैं। जो आप देख पा रहे हैं कैबिनेट का साइज़, ये उसकी चौड़ाई है। और फ्रंट जो इसका पार्ट है, ये फ्रंट से ये 6.5 इंच है। और जो इसकी हाइट है फ्रंट की, ये लगभग 12 फीट से थोड़ा सा बड़ा है, 13.5 इंच आप के आसपास है ये। और जो ऊपर से इसकी लेंथ है, अगर हम इसको लंबाई से देखते हैं तो लंबाई में थोड़ा छोटा है, ऊंचाई में ज़्यादा है। इसका जो एग्जैक्ट साइज़ है 11.5 से ज़्यादा है, 11.25 आप कह सकते हैं इसको। मैं अभी आपको पुराना जो केस है
कंप्यूटर का उससे भी मैच करके दिखाऊंगा। काफ़ी छोटा और कॉम्पैक्ट है, अच्छा लगता है देखने में। अभी जब ये बन जाएगा, असेंबल्ड हो जाएगा तो और भी अच्छा लगेगा। ये आप देख पा रहे हैं 11:30 और 11:45 के आसपास है। ये कुछ इस तरह से चिपट्रॉनिक्स का है और फ्रंट मैश दिया हुआ है। अब हम की स्वैप करते हैं। सबसे पहले पुराने वाला दिखा देता हूँ। बेसिक सा था, इसमें कोई एलईडी नहीं थी, कोई आरजीबी नहीं, सिंपल बना हुआ था। इसको अभी हम एक एक करके सारी चीज़ें निकालनी होगी हमें। उसके बाद इसको हम नए केस में फिट करेंगे। एसएमपीएस, ग्राफिक कार्ड, वाईफाई, मदरबोर्ड, ये सब चीज़ें निकालने के बाद इसको हम इसके अंदर फिट करने वाले हैं। प्रोसेस मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले एक बार इसको चेक कर लेते हैं। इनका साइज़ जो आप देख पा रहे होंगे, लेंथ तो इक्वल है इसकी, हाइट मतलब हाइट में तो बराबर है, लेकिन जो लेंथ है इसकी वो थोड़ा छोटी है। इसकी यहाँ से बिल्कुल बराबर है, चौड़ाई भी इसकी बिल्कुल सेम है, लेकिन जो लेंथ कह सकते हैं, जो इसकी डेप्थ है वो थोड़ा कम है। 2-2.5 इंच से 3 इंच के आसपास कम है ये, तो आपको वो स्पेस बचा सकता है ये। आइए इसको अब हम डिसअसेंबल करते हैं, उसके बाद इसको फिर असेंबल करेंगे। सबसे पहले ग्राफिक कार्ड और जितने भी पीसीआई स्लॉट्स में अटैचमेंट्स लगे हुए हैं, इक्विपमेंट्स हैं, जैसे वाईफाई हो गया और ग्राफिक कार्ड है, इन दोनों को हम पहले निकाल लेते हैं। ये वायर डिस्कनेक्ट करना होता है पहले, और उसके बाद यहाँ से इसको बड़े आराम से निकालना है, क्योंकि दूसरे कंपोनेंट्स भी इसके आसपास होते हैं। कभी आप मदरबोर्ड को डैमेज ना कर दें, इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे ग्राफिक कार्ड निकल चुका है। ये GTX 1650 है, इनो 3D का। ये इसमें 3 पोर्ट्स हैं। ये कुछ इस प्रकार से दिखता है, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है इसकी। इसको भी साफ़ करने के बाद दोबारा से एक बार लगा देंगे। वाईफाई कार्ड है, इसको डिस्कनेक्ट करते हैं। ये ब्लूटूथ एंड वाईफाई दोनों हैं। इन दोनों प्रोडक्ट्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपका नॉन वाईफाई पीसी है, उसको वाईफाई बनाना चाहते हैं, तो आप प्रोडक्ट परचेज़ कर सकते हैं लिंक से। आइए अब सबसे पहले सारे जो वायर्स हैं हमारे, उन सबको हटा लेते हैं। उसके लिए जो केबल टाई लगाई हुई थी, उन सबको हटाना होगा। हटा लेता हूँ, और उसके बाद इन सारे वायर्स को हमें पीसी से बाहर निकाल लेना है। साटा केबल होगा, मदरबोर्ड से कनेक्टेड वायर्स हैं, उन सबको, फ्रंट आईओ केबल्स हैं, जितने भी इनपुट आउटपुट केबल्स हैं, यूएसबी है, सब हमें डिस्कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर हम एसएमपीएस को निकालेंगे, और फिर उसके बाद हमारा मदरबोर्ड को निकालना है। बड़ा केयरफुल रह के करना होता है, कोई भी वायर डैमेज ना करें, क्योंकि वायर डैमेज हो जाएगा तो फिर या तो आपको नया लेना होगा, कई बार केबल मिलता भी नहीं है, उसके लिए आपको काफ़ी दिन तक कंप्यूटर नहीं चला पाएंगे, ऑफ करेंगे। तो ये मैंने धीरे धीरे सारा मदरबोर्ड को डिस्कनेक्ट कर लिया है। सारे वायर्स हटाने के बाद यहाँ पे अब आप देख पा रहे होंगे कि थोड़ा वायर वगैरह सब हट गए हैं। अब एसएमपीएस को निकालना है, मदरबोर्ड को आप बाद में निकालें। एसएमपीएस के 4 बोल्ट्स होते हैं, उसको निकालने के बाद ये एसएमपीएस भी बाहर निकल गया है। अब हमारी बारी है मदरबोर्ड को ओपन करने की। मदरबोर्ड में 5-6 स्क्रू होते हैं, उसको आपको खोल लेना है। उसके बाद आपका जो मदरबोर्ड है बड़ा आराम से निकल जाएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है, क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंदी होता जा रहा है। मैं चाह रहा हूँ कि एक ही वीडियो में आपको सब कुछ दिखा दूँ। तो यहाँ पे मैंने सभी स्क्रूज़ को ओपन कर लिया है, और अब बारी है मदरबोर्ड को बाहर निकालने की। बड़े आराम से आप निकालें। ये देखिए हमारा मदरबोर्ड, इसके अंदर हमने 2 8 GB की रैम लगाई हुई है और 2 4 GB की, टोटल 24 GB है। ये अब एग्जॉस्ट फैन है इसका, जो रियर में रहता है, उसको भी हमने निकाल लिया है। ये आयो शील्ड है इसकी, ये भी बाहर आ गई है। अभी हमारा कैबिनेट पूरा खाली होने वाला है।
सिर्फ हार्ड डिस्क बची हैं। हार्ड डिस्क को भी हमने बाहर निकाल लिया है। 2 SATA हार्ड डिस्क हैं, उसको बाहर निकाल लेते हैं। SSD हैं ये, इससे परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रहती है। अब बारी आती है हमारे नए कैबिनेट की। सबसे पहले हम प्रोसेस को रिवर्स करेंगे, SMPS को पहले लगाएंगे, उसके बाद फिर हम मदरबोर्ड को लगाएंगे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करेंगे लेकिन रिवर्स ऑर्डर में करेंगे। देखिए SMPS को आप प्रॉपर जगह फिट करें, उसके बाद पीछे से अलाइन करना होता है। 4 स्क्रूज होते हैं इसके, इन चारों स्क्रूज को आपको अच्छी तरह से सिक्योरली टाइट करना होगा। उसके बाद आपका SMPS अटैच हो जाएगा और वायर्स को साइड में करने के बाद फिर हम इसके अंदर मदरबोर्ड को लगाएंगे। ये चारों स्क्रू टाइट कर लिए हैं। अब यहाँ पे जो भी वायर है, केबल मैनेजमेंट आप कर सकते हैं। जो राइट साइड में एक कवर दिया हुआ है उसको हटाने के बाद आप यहाँ से केबल मैनेजमेंट कर लें। सारे वायर्स पीछे से ले जाएं जो नेसेसरी नहीं है, जो कुछ छुपाना है। अब वायर शील्ड लगा दें, सबसे पहले लगाना होता है। देख लें मदरबोर्ड के हिसाब से ज़्यादातर हेडफोन ऑडियो जो जैक होता है वो नीचे होता है इसमें, तो इस हिसाब से लगाएं। अब मदरबोर्ड को अलाइन कर लें, उसके बाद जितने भी होल्स हैं स्क्रूज़ के उसको आप प्रॉपरली स्क्रू कर दें। मदरबोर्ड को कम से कम 4 स्क्रूज़ होते हैं और मैक्सिमम 8 स्क्रूज़ होते हैं मदरबोर्ड में, तो आप उस हिसाब से लगा सकते हैं। ये देखिए मदरबोर्ड हमने लगा दिया है, वायर्स वगैरह सारा फिट कर दिया है। यहाँ पे ग्राफिक कार्ड्स वगैरह सब असेंबल कर लिया है, प्रॉपर फिट हो गया है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे वाईफाई एंटीना है। बैक पैनल जो होता है वायर मैनेजमेंट वाला वो भी हमने बंद कर दिया है। अब बारी आती है हमारी इसको चेक करने की। ये देख पा रहे हैं इस तरह से कुछ लुक है इसका। मैं आपको कॉन्फ़िगरेशन भी चेक करा देता हूँ, क्या कॉन्फ़िगरेशन है हमारे इस नए पीसी की। ये i7 4th जनरेशन है, 4790 है। 4 कोर्स 8 थ्रेड हैं और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे FPS भी कितने अच्छे आ रहे हैं। GTA 5 का मैं आपको गेम प्ले दिखा देता हूँ। 60 FPS आ रहे हैं और जो टेम्परेचर है GPU के वो भी काफ़ी ठीक है, 50 से नीचे ही रहता है। प्रोसेसर भी हमारा 54% से ज़्यादा यूज़ नहीं हो रहा है। 24 GB रैम है और सिर्फ 8 GB और 9 GB तक ही यूज़ होती है इसमें, तो काफ़ी स्मूथ रहता है। 60 FPS बहुत ही अच्छा है, प्लेबल है। आप अच्छी तरह अगर आप खेलना चाहते हैं तो खेल सकते हैं। और आपको मैं ग्राफिक कार्ड का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। आप इस टाइम सबसे अच्छा कार्ड मुझे लगा, बजट फ्रेंडली है और इसमें पावर भी ज़्यादा कंज्यूम नहीं होती है। तो आपको जो SMPS होता है वो भी ज़्यादा हैवी पावर का नहीं लगाना है। 400 450 वाट में आपका सारा काम हो जाएगा, उसके बाद इनफ रहता है। तो इस प्रकार से मेरे को खेलना तो ज़्यादा आता नहीं है, मैं तो सिर्फ एडिटिंग पर्पज़ के लिए इसको यूज़ कर रहा हूँ। इस पर बेटा गेम्स वगैरह खेलता है और मैं एडिटिंग पर्पज़ के लिए यूज़ करता हूँ, तो काफ़ी अच्छा मेरे को लगा ये आउटपुट। जो FPS है 60 FPS, तो काफ़ी अच्छा लगा मेरे को, स्मूथ गेम है। ये मैंने कैमरे से रिकॉर्ड किया हुआ है, स्क्रीन रिकॉर्डर यूज़ नहीं किया है, नहीं तो FPS स्लो हो जाते, कम हो जाते। यहाँ पे मैंने मॉनिटर को कैमरे से रिकॉर्ड किया है। कुछ इस प्रकार से इसका आउटपुट है गेम का। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इंफॉर्मेटिव लगा हो, तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।
है।